भाई इस साइड सनसेट और इस साइड कंचनजंगा पे क्या रिफ्लेक्ट हो रहा है भाई, जीते जाता स्वर्ग। एक साइड सनसेट, नीचे क्लाउड और एवरेस्ट पे भी आपको पूरा रिफ्लेक्ट हो रहा है और इस साइड में कंचनजंगा। ओ भाई फुल पैसा वसूल, लेकिन ठंड से ना भाई बहुत ज्यादा हालत खराब हो रखा है भाई, फोन पकड़ा नहीं जा रहा है। फिर भी ऐसे वेदर पे शूट करना भाई, इतना एक टोपी अंदर है एक ही है भाई, पता नहीं क्या ही बोलूं मैं भाई। नेचुरल ब्यूटी, रियल इंडिया और सबसे बेस्ट पार्ट देखने के लिए आपको कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है भाई, ये वेस्ट बंगाल का ही पार्ट है। आपको आना होगा दार्जिलिंग से बहुत 50 से 60 किलोमीटर